तो गाइज आपका स्वागत है हमारा यूट्यूब चैनल वर्क ज्ञान में। आज का वीडियो काफ़ी इन्फॉर्मेटिव होने वाला है। ये एक हमारे पास वाटर पंप है जिसे टुल्लू पंप भी बोलते हैं। इसका क्या हुआ है, इसमें नॉइज़ काफ़ी ज़्यादा आ रहा है जब ये चल रहा है तो आप लोगों को वीडियो में सुनाई दे रहा होगा, आप सुन सकते हैं काफ़ी ज़्यादा साउंड कर रहा है। इसका प्रॉब्लम क्या है, तो इसका बैरिंग ख़राब हो गया है। तो इसको बैरिंग किस तरह से चेंज किया जाएगा, वीडियो को अंत तक देखिएगा तो आपको काफ़ी कुछ सीखने को मिलेगा। तो वीडियो को बिल्कुल ध्यान से देखिएगा, स्किप मत करिएगा। सबसे पहले हम पंप को निकाल कर लाएं वहां से, और निकालने के बाद से क्या करेंगे, इसका पीछे का जो पंखी होता है उसको निकालना है ढक्कन हटाकर। पंखी का पिन आपको निकाल लेना है और जो है कि पंखी को बाहर कर देना है। बिल्कुल आसानी से ये बाहर हो जाता है। उसके बाद ये तीन जो आपको नट दिखाई दे रहा है पीछे में, इन तीनों नट को ओपन कर लेना है। और खोलने के से पहले आपको इस बात का ध्यान रखना है कि पीछे साइड में एक मार्किंग कर लेना है, वरना क्या होगा कि बीच वाला पार्ट जो है मोटर का, वो अगर गलती से अगर आपको मिस्टेक से चेंज हो जाएगा डायरेक्शन, तो उसका क्या होगा, मोटर भी उल्टा घूमने लगेगा। तो इसके लिए आपको पीछे में एक मार्कर से मार्किंग कर लेना है, इस बात को आपको ध्यान रखना है। फिर आपको क्या करना है, बिल्कुल आसानी से उसको ओपन करना है। बिल्कुल ध्यान से पीछे का जो ढक्कन है उसको आपको हल्के हल्के हथौड़ी मारकर बाहर करना है। बिल्कुल आराम आराम से, जैसे वीडियो में हो रहा है इसी तरह से आपको करना है। इसमें जोर ज़बरदस्ती आपको बहुत ही तेज़ी से इसमें बल लगाने की ज़रूरत नहीं, बिल्कुल आराम से बाहर हो जाएगा। तो ये देख सकते हैं, ये हमारे पीछे का कवर जो है बाहर हो चुका है, देख सकते हैं। अब क्या करना है, इसको बाहर कैसे करना है, ऐसे पटरी पर आपको पटकना है, फिर आपका जो कॉइल रहता है वो बाहर हो जाएगा। ये बीच वाला पार्ट आपको हटा देना है। अब क्या करना है, इसको हमें बैरिंग निकालना है। तो बैरिंग निकालने के लिए अगर दोनों निकालना है तो फिर पंप को भी ओपन करना पड़ेगा, इस बात को भी आपको ध्यान रखना है। पंप को ओपन इसलिए करना पड़ेगा, बिना पंप का ओपन किए हुए अंदर वाला बैरिंग नहीं निकलेगा। तो पंप को ओपन करना है। अगर बाहर का चेंज करना है तो बाहर का बैरिंग आप इसी तरह से बिना ओपन किए पंप को चेंज कर सकते हैं। बाहर का बैरिंग बैरिंग पुलर से निकाल कर, अगर बाहर वाला ख़राब है तो बाहर का चेंज कर सकते हैं। लेकिन हम वीडियो में आपको सिखाएंगे दोनों बैरिंग चेंज करने का। तो पंप को ओपन कर लेना है। पंप में 8 नंबर पाना लगेगा, आपको ध्यान रखना है। 8 नंबर पाना आपसे आप ओपन कर सकते हैं स्पेनर से। तो इसको पंप को ओपन करके ऐसे पेचकस इसमें डालिएगा, माइनस पेचकस, फिर आसानी से पंप जो है कि बाहर हो जाएगा। पंप को बाहर करते टाइम में ध्यान देना है, एक अंदर में रबड़ रहता है वो कटना नहीं चाहिए, नहीं तो रबड़ भी आपको चेंज करना पड़ेगा। इस बात को भी आपको ध्यान रखना है। पंप को आपको बिल्कुल ध्यान से ओपन करना है, और पंप जब ओपन हो जाएगा तो देख सकते हैं ये हमारा पंखी है जो पानी उठाता है। फिर एक नट दिया हुआ है उसमें, अब इस नट को आपको खोलना पड़ेगा। लेकिन ये नट काफ़ी जंग लगा रहता है, हमें मेहनत किया तो खुल गया, आपको भी मेहनत करना पड़ेगा। फिर हमारा जो पंखी है वो भी टाइट किया हुआ है, तो पंखी में भी काफ़ी ज़्यादा जंग लगा रहता है, क्योंकि पानी हमेशा खींचते रहता है तो पानी में कार्बन पकड़ लेता है। तो पंखी को भी आपको थोड़ा बहुत हथौड़ी से गरम वगैरह करके, आग लगाकर गरम करके फिर आपको खोलना पड़ेगा। इस बात को भी आपको ध्यान रखना है। तो हमने भी गरम करके इसको खोला तो ओपन हो गया। तो ये हमारा पंखी भी ओपन हो गया और उसका बोल्ट भी ओपन हो गया। तो अब हम क्या करेंगे, इसका सील निकालेंगे। तो सील को आपको, अगर अब जब भी आप मोटर का पंप खोलेंगे, अगर सब पार्ट बाहर निकाल रहे हैं तो सील नया चेंज करना पड़ता है, इस बात को भी आपको याद रखना है। तो पंप को सील निकालने के लिए आपको थोड़ा बहुत सील को नीचे ऊपर दबाना है, अगर नहीं होता है तो पेचकस से इस तरह से आप बाहर करिएगा तो बाहर हो जाएगा सील हमारा। तो सील निकल गया। अब इसके अंदर कुछ नहीं निकालना है। अब सीधा क्या करना है कि मोटर को पटरी रखना है, लकड़ी का पटरी को ऊपर रख के, और इस तरह से आपको हल्का हल्का पुश करना है, उस पर ठोकना है। तो क्या होगा कि हमारा बैरिंग बाहर आ जाएगा, शाफ्ट के साथ में बाहर आ जाएगा। तो देख सकते हैं ये हमारा अब बैरिंग बाहर आ चुका है। अब इसका कोई काम नहीं है, इसके अंदर अब कोई छेड़छाड़ नहीं करना है, आपको इस बात को भी ध्यान रखना है। अब हम क्या करेंगे कि खाली अब हमारा जो शाफ्ट है उससे बैरिंग निकालना है। तो बैरिंग निकालने के लिए आप बैरिंग पुलर का यूज कर सकते हैं, मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक डाल दूंगा, वहाँ से आप खरीद सकते हैं बैरिंग पुलर। अगर बैरिंग पुलर नहीं है तो फिर हथौड़ा से आपको आइडिया लगाकर इसको आराम आराम से मार के बाहर करना पड़ेगा, फिर बैरिंग बाहर होगा। क्योंकि बैरिंग काफ़ी टाइट बैठा हुआ रहता है तो आपको काफ़ी टाइम जाएगा। अगर बैरिंग पुलर है तो आप आसानी से निकाल सकते हैं। हमको भी लगभग आधा घंटा लग गया दोनों बैरिंग निकालने में, इस बात को भी आपको ध्यान रखना है। तो बैरिंग पुलर से आप आसानी से निकाल सकते हैं। बैरिंग पुलर अगर ख़रीदना है तो लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप वहां से जाकर ऑनलाइन ख़रीद सकते हैं बैरिंग पुलर। तो देख सकते हैं इसको हमने हथौड़ा से मार मार के काफ़ी टाइम लगा और दोनों बैरिंग हम बाहर कर लिए हैं। अब क्या करेंगे, दोनों बैरिंग
बैरिंग हमको चेंज करना है, एक तो चेंज नहीं करना है, तो हम जाएंगे मार्केट से इसका बैरिंग नंबर मिलाकर लेकर आएंगे। दोनों बैरिंग नंबर सेम है, 1 HP का मोटर है और कोई कोई में अलग अलग भी होता है। तो आपको देखिए मेरा जो बैरिंग नंबर है 6202 है। आपको ध्यान देना है आपका बैरिंग नंबर क्या है। तो हमने मार्केट से 2 बैरिंग लाया। अब क्या करेंगे, हमें दोनों में को फिट करना है। तो सबसे पहले हम पीछे वाले को फिट करेंगे। तो पीछे वाला देख सकते हैं हम इसको फिट करने के लिए, अब इसको अंदर करने के लिए भी काफ़ी टाइम जाता है। तो आपको एक पाइप लेना है, जो 1 इंची का पाइप होता है, 1.25 इंची का पाइप होता है लोहा का। तो इस तरह से आप पाइप लेकर हथौड़ा से आपको मार के बैठाना पड़ेगा, कुछ इस तरह से आप देख सकते हैं। या फिर आप इस तरह से हथौड़ा से धीरे धीरे ठोक ठोक कर आराम आराम से इसको मारना है। और मारने टाइम में आपको ध्यान रखना है चारों साइड मारना है। ये नहीं है कि आप एक साइड ठोकिएगा तो क्या होगा, बैरिंग टेढ़ा बैठेगा तो बैरिंग खराब हो जाएगा। बैरिंग पर जब हमर आप मारते हैं ना तो बिल्कुल आराम से और चारों साइड मारना है, एक एक करके आपको एक एक बैरिंग बैठाना है। देख सकते हैं ये एक हमारा बैरिंग बिल्कुल सट गया है, बिल्कुल ओके हो गया है और बिल्कुल डन हो चुका है। एक बैरिंग हमारा लग गया बिल्कुल, जाकर जो हमारा शाफ्ट का जहाँ पर स्टॉपर दिया है वहाँ तक पहुँच गया है। अब हम दूसरा बैरिंग निकालेंगे, दूसरा डालेंगे, दूसरा भी सेम है, दोनों बैरिंग सेम साइज का है। ये 1 HP का टुल्लू पंप है और इसका नंबर दोनों का सेम है, इस बात को भी आपको ध्यान रखना है। तो अब हम दूसरा बैरिंग भी उसी तरह से हल्के हल्के हथौड़ा से मार मार के अंदर करेंगे। इस तरह से इसको पीट पीट कर अंदर करेंगे और आपको एक साइड हथौड़ा नहीं मारना है, आपको घुमा घुमा के चारों साइड मारना है, इस बात को भी आपको ध्यान रखना है। अगर आप एक साइड मारिएगा तो क्या होगा, बैरिंग टेढ़ा हो सकता है। तो इसी तरह से करके हमने दूसरा भी चढ़ा दिया है, देख सकते हैं हमारा दूसरा बैरिंग भी डन हो चुका है। अब हमारा काम है, अब इसको हम सेट करेंगे। तो सबसे पहले हम पंप में सेट करेंगे। तो सबसे पहले सेट करने से पहले हम क्या करेंगे, इसको ग्रीसिंग करेंगे बिल्कुल बराबर। और ग्रीस जो लगाना है ना आपको, तो ग्रीस लगाना है, बैरिंग का ग्रीस आपको लेकर आना है मार्केट से। आपको जो ओरिजिनल ग्रीस होता है वही लगाना है, आपको दूसरा कोई भी ग्रीस नहीं लगा देना है। क्या होता है, बहुत सारे डुप्लीकेट ग्रीस भी मिलता है। तो क्या होगा कि आपका मोटर का बैरिंग जब जाम हो जाएगा और मोटर जो फुल स्पीड से नहीं चल पाएगा तो क्या होगा, कॉइल जर जाएगा, सीधा उसका कॉइल जर जाएगा। तो बैरिंग में ग्रीस जो है कि दोनों साइड से अच्छा तरह से आपको लगाना है और बैरिंग में दोनों बैरिंग में बिल्कुल बराबर ग्रीस लगाना है और दोनों साइड से आपको ग्रीस भर देना है, अंदर से भी और बाहर से भी ग्रीस को भर देना है। इस बात को भी आपको ध्यान रखना है। ग्रीस है ना तो अच्छा तरह से लगाना है। ग्रीस को आपको लगाते टाइम में बिल्कुल अच्छा तरह से ग्रीस दोनों साइड से डालना है, बैरिंग के दोनों साइड से। और फिर क्या करना है, बैरिंग को थोड़ा थोड़ा घुमाना है। देख सकते हैं इस तरह से आपको घुमा देना है कि जो ग्रीस है ना बैरिंग के अंदर अच्छा तरह से चला जाएगा, फिर आपको ग्रीस लगा देना है। अब जो भी एक्स्ट्रा जो बचेगा हमारा ग्रीस, जो भी शाफ्ट वगैरह में लगा हुआ है, उसको अच्छा तरह से सफाई कर लेना है कि जो हमारा वेंडिंग के अंदर नहीं जाना चाहिए। फिर अब क्या करेंगे, जो हमारा पंप का एरिया का है, आगे का हिस्सा है, उसको हम सफाई करेंगे। जो पुराना ग्रीस है उसको निकालेंगे, अच्छा तरह से कपड़ा से निकाल लेंगे। इस तरह से आपको सफाई कर लेना है। फिर इसमें जो है कि थोड़ा सा ग्रीस डाल देना है आगे की तरफ में। देख सकते हैं इधर में आपको थोड़ा बहुत ग्रीस लगा देना है। क्या होगा कि बैरिंग आसानी से चला जाएगा, ग्रीस आप डाल देंगे तो। ग्रीस ज़्यादा भी डाल सकते हैं और कम भी डाल सकते हैं कि बैरिंग में अच्छा तरह से ग्रीस आपने डाल दिया है तो इसमें थोड़ा बहुत लगाएंगे। फिर हम आगे का शाफ्ट को अंदर करेंगे। अंदर करने से पहले आपको ध्यान देना है कि ये एक प्लास्टिक का टुकड़ा रहता है, आगे लगता है, ठीक है, बीच में रहता है, इधर से स्टॉपर रहता है। जो क्या होगा कि पानी को अगर सील कभी कट जाता है तो पानी को अंदर नहीं जाने देगा। तो इस तरह से आपको अंदर डाल देना है उसको, जो प्लास्टिक के टुकड़ा है उसको अच्छा तरह से अंदर डाल देना है। फिर इस तरह से आपको पटरी पर ठोकना है, लकड़ी का पटरी होता है ना उस पर ठोकना है और बैरिंग आपका बराबर बैठ जाएगा। देख सकते हैं बैरिंग हमारा बराबर बैठ चुका है। अब हमारा ओके हो गया है। अब हम क्या करेंगे, आगे का हिस्सा है उसको सफाई करेंगे। यहाँ पर हम सील डालेंगे, सील लगाएंगे। तो सील आपको ध्यान देना है कि जब भी आप मोटर को ओपन करते हैं, आगे का पंप वगैरह ओपन करते हैं तो न्यू सील ही डालें। तो ये देख सकते हैं ये हमारा नया सील है। सील बैठाने के लिए बस आपको इस तरह से सील को अंदर डाल के और दबा देना है, बस ये सील बैठ गया। हमारा सील बैठ गया, हमारा सील के साथ में शाफ्ट घूम रहा है तो सील हमारा बैठ चुका है। अब हमारा ये ओके हो चुका है। अब हम क्या करेंगे, इसमें हम लगाएंगे जो इसका पंखी दिया हुआ है, पंखी को आपको हाथ से ही टाइट करना है। इसमें आपको ज़्यादा जोर ज़बरदस्ती नहीं करना है, नहीं तो क्या होगा कि पंखी का अगर एक भी उसका पंख अगर टूट गया तो फिर पानी आपका सही से नहीं उठा पाएगा। तो पंखी को आपको ज़्यादा कुछ नहीं करना है। जो उसके अंदर में देख सकते हैं होल दिया हुआ है उसी पर आपको हल्के हल्के
पेचकस रख के आपको इस तरह से थोड़ा टाइट कर देना है कि बराबर टाइट हो जाएगा। ठीक है, इस तरह से आपको टाइट करना है, आपको बिल्कुल ध्यान से टाइट करना है, पंखी का ऊपर आपको छेड़छाड़ नहीं करना है। फिर अब क्या करेंगे, आगे में जो एक हमारा नट दिया हुआ है इसको आपको टाइट कर देना है, बिल्कुल अच्छा तरह से टाइट कर देना है और पीछे से पकड़ के इसको स्पिनर से टाइट करना है, बिल्कुल बराबर टाइट कर देना है। ठीक है, इसको ज़्यादा भी टाइट नहीं करना है लेकिन टाइट तो करना ही है। तो टाइट आपको हाथ से पकड़ के मजबूती से कर देना है, टाइट हो जाएगा कि हमारा पंप का जो पंखी है वो नहीं खुलेगा, इस बात को आपको ध्यान रखना है। अब हम आगे बढ़ते हैं, अब इसको हम थोड़ा सा हथौड़ी वगैरह मार देंगे नट पर कि नट हमारा नहीं ओपन हो। बहुत सारे वीडियो में बताते हैं कि इस पर थोड़ा ग्लू डालने के लिए, लेकिन आप ग्लू नहीं डालें, फेविक्विक वगैरह बोलते हैं डालने के लिए। अब हम मोटर का बीच वाला हिस्सा लेंगे और मार्किंग को पीछे करेंगे क्योंकि मार्किंग हमने पीछे से किया था। फिर इसको अच्छा तरह से इसके अंदर बैठाएंगे, देख सकते हैं वीडियो में बिल्कुल आसानी से बैठ जाएगा। आपको बराबर बैठाना है, बराबर कर लेना है, फिर आपको जैसे ही पुश करिएगा आपका अंदर चला जाएगा। और थोड़ा बहुत हथौड़ा इधर से मारना पड़ेगा क्योंकि क्या होगा कि हमारा जब तक हथौड़ा हम नहीं मारेंगे तो बराबर जो है कि हमारा नहीं बैठेगा। तो इसके लिए आपको हथौड़ा थोड़ा बहुत आप मार लीजिएगा। और पंप का जो पंखी है उस पर हथौड़ा मत मार दीजिएगा, नहीं तो हमारा पंप का पंखी ख़राब हो जाएगा, तो फिर हमारा पानी बराबर नहीं उठाएगा। तो ये देख सकते हैं ये हमारा बैठ चुका है। अब हम इसका पीछे का हिस्सा लगाएंगे। पीछे वाला कवर है, इसका भी पुराना ग्रीस को हम अच्छा तरह से कपड़ा से पोंछ लेंगे और नया ग्रीस इसमें डालना है। नया ग्रीस आपको बेरिंग वाला ही डालना है, आपको दूसरा कोई भी ग्रीस यूज नहीं करना है और अच्छा क्वालिटी का ग्रीस यूज करना है, नहीं तो फिर पंप का बेरिंग ख़राब हो सकता है। फिर इसको भी हम अच्छा तरह से मार्किंग के साथ में मिलाकर और बैठाएंगे। इसको भी देख सकते हैं मार्किंग जो हमने किया था पहले वाला वैसे ही हमको इसके साथ में बैठा देना है और हल्का हल्का हथौड़ी से इसको थोड़ा सा मारेंगे तो ये हमारा बैठ जाएगा, जैसे हमने वीडियो में कर रहा हूँ। आपको छोटा हथौड़ा ही यूज करना है, बड़ा हथौड़ा से इसको नहीं पीटना है, नहीं तो क्या होगा ये भी टेढ़ा हो सकता है। तो इस तरह से आपको पीट कर और हल्का हल्का अंदर कर दीजिएगा तो आपका देख सकते हैं ये हमारा पंप बिल्कुल बराबर घूम रहा है और फ्री हो चुका है। हमारा सब कुछ जो बैरिंग था वो फिट हो चुका है। पीछे वाला जो नट है इसको हम टाइट कर देंगे और इसको भी ज़्यादा आपको दबा कर टाइट नहीं करना है, नहीं तो क्या होगा कि नट टूट जाएगा, बीच में से बोल्ट टूट सकता है। तो इसको भी आपको हल्का हल्का टाइट करना है। इसमें भी 8 नंबर ही स्पिनर लगेगा। तीनों जो नट है इसको आपको एक एक करके टाइट करना है, बिल्कुल आराम से टाइट करना है। ठीक है, इस बात को आपको ध्यान रखना है, एक एक करके टाइट करना है, ये नहीं कि आपको एक किया और एक नहीं करना है, आपको तीनों को बराबर टाइट करना है, बिल्कुल ध्यान से टाइट करना है। अब हम आगे बढ़ते हैं। इस तीनों हमारा नट जब टाइट हो जाएगा और देख लेना है ज़्यादा टाइट हो गया तो थोड़ा सा लूज कर देना है, इस बात को भी आपको बिल्कुल ध्यान रखना है। तो ये देख सकते हैं ये हमारा पंप लगभग फिट हो चुका है। अब इसका आगे का अब हम क्या करेंगे, पंप का जो हिस्सा है उसको अब हम सेट कर देंगे। तो पंप को हिस्सा जब सेट करेंगे तो इसमें कुछ देखना नहीं है आपको। अगर रबड़ उसका अंदर वाला सही है तो रबड़ फिर आपको नया नहीं लगाना है, फिर इसको हथौड़ा से आपको इस तरह से बैठा कर और आपको बराबर जो होल है 3 होल को आपको मिला देना है, मिलाकर आपको सेट करना है। और हथौड़ा हल्का हल्का मार के आपका अगर बराबर बैठ जाता है फिर आपको ये तीनों जो उसके साथ में बोल्ट दिया हुआ है इसको आपको टाइट करना है, बिल्कुल बराबर टाइट करना है, तीनों को भी एक एक करके टाइट करना है। ये नहीं कि एक नट आप पूरा टाइट कर दीजिएगा फिर दूसरा करने जाइएगा तो फिर प्रॉब्लम हो सकता है, क्या होगा टेढ़ा हो जाएगा। तो तीनों को आपको एक एक करके टाइट करना है, बिल्कुल हल्का एक टाइट करिएगा फिर दूसरा टाइट करिए फिर तीसरा टाइट करिए, इस तरह से आपको करना है। बिल्कुल ध्यान से देख सकते हैं जिस तरह से वीडियो में हम कर रहे हैं। पंप भी हमारा अब टाइट हो चुका है, पंप भी हमारा रेडी हो चुका है। अब हम क्या करेंगे, इसका पीछे का पंखी वगैरह लगाएंगे, पंखी वगैरह सेट करेंगे, फिर हमारा पंप को टेस्टिंग करेगा। पंखी लगाने के लिए अब पंखी को हम अच्छा तरह से सफाई कर लेंगे, पंखी को भी, पंखी में भी धूल मिट्टी वगैरह गया रहता है। फिर आपको देखना है पंखी में जो होल दिया हुआ है और जो शाफ्ट में होल दिया हुआ है दोनों को सामने रख के और आपको हथौड़ा से पंखी को अंदर कर देना है, इस तरह से जिस तरह से वीडियो में हो रहा है उसी तरह से आपको अंदर कर देना है। फिर इसका जो पिन हमने निकाला था पहले, आपने देखा होगा वीडियो में, अगर शुरू से अंत तक देख रहे हैं तो पिन को आपको क्या करना है, पिन को उसमें डाल के हथौड़ा से ऐसे मारिएगा आराम आराम से। इसे ही छोटा हथौड़ा आपको रखना पड़ेगा, छोटा हथौड़ा आप यूज करिएगा तो कोई भी चीज़ एक्स्ट्रा ख़राब नहीं होगा। फिर आपका पिन हमारा अंदर चला गया है, पिन को क्या करेंगे हम स्क्रू ड्राइवर के माध्यम से थोड़ा सा फैला देंगे कि पिन हमारा जब मोटर चलेगा तो वाइब्रेशन से पिन बाहर नहीं निकलेगा, कि हमारा पंखी सेफ रहेगा। अब हम क्या करते हैं, इसका ढक्कन जो है पीछे का उसको हम सेट कर देंगे, उसको लगा देंगे और ये हमारा पंप बिल्कुल रेडी टू यूज हो चुका है। अब इसको हम ले चल के टेस्टिंग करेंगे। तो पीछे वाला ढक्कन भी हमारा लगभग हमने लगा दिया है, अब हमारा टाइट हो चुका है। अब इसको हम टेस्टिंग करके आपको दिखाएंगे। अब हम इसको सीधा ले चलते हैं जहाँ पर हमने इसको लगाया
था वहाँ पर हम इसको सेट करते हैं। तो ये देख सकते हैं ये हमारा अब सेट हो चुका है। अब इसका हम टेस्टिंग करके आपको दिखाते हैं। देख सकते हैं अभी आवाज़ आपको सुनाई दे रहा होगा, साउंड इसका बदल चुका है, बिल्कुल अच्छा हो चुका है। इसका बैरिंग यानी ख़राब था तो बैरिंग इसी तरह से चेंज किया जाता है। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें।